नमस्कार। आप सभी का साहित्य संसार चैनल पर स्वागत है। आज मैं एक बार पुनः रहीम दास का एक सुप्रसिद्ध दोहा लेकर के उपस्थित हूँ। इससे पहले हमने रहीम दास के कुछ दोहे, उनके कठिन शब्दों का अर्थ और सरल व्याख्या आपके सामने प्रस्तुत की थी। वह वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी तरह से आप हमारे वीडियो को लाइक करते रहें, सब्सक्राइब करते रहें और अधिक से अधिक शेयर करें, जिससे हमारे जो विद्यार्थी हैं उन्हें इस ज्ञान का लाभ प्राप्त हो सके। आज हम रहीम दास का वो दोहा लेकर आए हैं जो हमारे जीवन के लिए बहुत उपयोगी है। आइए देखते हैं। रहीम दास कहते हैं कि खैर खून खांसी खुशी, बैर प्रीत मदपान, रहीमन दाबे ना दबे, जानत सकल जहां। खैर का मतलब होता है कुशलता, कुशल छीन। खून का मतलब होता है हत्या। खांसी जो हमारे गले में कभी कभी इन्फेक्शन हो जाता है तो उससे आते हैं। खुशी मतलब होता है प्रसन्नता। वैर मतलब होता है दुश्मनी। प्रीति मतलब प्रेम। मदपान मतलब जिसने मदिरा को पान किया हो। रहीमन दाबे ना दबे, जानत सकल जहान। जानत में होता है जानते हैं, सकल मतलब संपूर्ण, जहां मतलब होता है संसार। रहीम दास जी कहते हैं कि कुशलता, हत्या, खांसी, प्रसन्नता, दुश्मनी, प्रेम और मदिरा पान किया हुआ व्यक्ति लाख कोशिश कर लें, ये दावे नहीं दे सकते, यानी ये प्रकट हो ही जाते हैं और पूरा संसार जानता है। यानी कहने का मतलब रहीम दास जी कहते हैं कि हमारे मन के अंतर में या अंतर मन में जो बातें होती हैं वह कहीं न कहीं, कभी न कभी एक दिन वह प्रकट ही हो जाती हैं, जो इन्होंने एक दोहे के माध्यम से बड़े ही सटीक विश्लेषण किया है। खैर खून खांसी खुशी, बैर प्रीत मदपान, रहीमन दाबे ना दबे, जानत सकल जहां। आप जान लीजिए, कोशिश कर लीजिए, चाहे कुशलता हो, चाहे हत्या हो, चाहे खांसी हो, चाहे प्रसन्नता हो, चाहे शत्रुता हो, चाहे प्रेम हो, चाहे मदिरापान हो, आप लाख कोशिश कर लेंगे, इसे आप दबा नहीं पाएंगे। ये लोगों के सामने प्रकट ही हो जाता है। आदमी जान लेता है कि आपने ऐसा किया है। इसी कड़ी में रहीम दास ये भी कहते हैं कि हम लाख कोशिश कर लें, अपने अंतर्मन में, हमारे अंदर मन में किसी के प्रति कोई भाव है या कुछ भी विचार है, वह एक न एक दिन सबके सामने प्रकट ही हो जाता है। इसमें कोई दो राय नहीं है। सम्मानित साथियों, मुझे उम्मीद है कि यह आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। इसी तरह से आपका स्नेह प्यार मिलता रहेगा और मैं आने वाले समय में रहीम दास के, मीराबाई के, कबीर दास के, ऐसे बहुत सारे हिंदी साहित्य के कवि कवित्री हैं जिनकी पद, जिनकी दोहे, जिनके वैरवे चंद लेकर के मैं उपस्थित रहूँगा और साथ साथ कोशिश करूँगा कि बड़े ही सरल और सहज ढंग से आपको समझाया जाए, जिससे आपके अंदर में जो दोहों के प्रति, जो व्याख्या के प्रति जो संदेह हो, जो शंका हो, उसका समाधान हो सके। आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिएगा। धन्यवाद।